dear students, in this video we shall learn second part of parody, How Doth the Little Crocodile. So I am going to read this poem. Listen carefully. How doth the little crocodile improve his shining tail and power the waters of the Nile on every golden scale. In this first stanza, poet says that how doth the little crocodile, how doth the little crocodile, यानी के little crocodile क्या करता है? Crocodile का मतलब होता है मगरमच्छ. मगरमच्छ क्या करता है? Improve his shining tail. He improves his shining tail. वो अपनी जो tail है, tail यानी के दुम, पूंछ, अपनी पूंछ को वो improve करता है, shine करता रहता है. And power the waters of the Nile on every golden scale. स्केल का मतलब होता है खपरा, जो उसकी पीठ होती है, पुष्ट होती है, तो उसे कहा जाता है स्केल. वो क्या करता है कि एंड पावर द वाटर्स ऑफ द नाइल, दरियाए नील, जिसके जिसे हम अंग्रेजी में नाइल कहते हैं, तो दरियाए नील के पानी से वो अपनी जो स्केल होती है तो उससे वो साफ करता रहता है. एवरी गोल्डन स्केल, ऑन एवरी गोल्डन स्केल. Now we shall see second stanza. How cheerfully he seems to grin, how neatly spreads his claws and welcomes little fishes in with gently smiling jaws. How cheerfully he seems to grin. और फिर वो कितना cheerfully नजर आता है और seems to grin. Grin का मतलब होता है दांत निकालकर हंसना. तो वो दांत निकालकर हंसता रहता है. अब दांत निकालकर हंसता रहता है मतलब वो अपना जबड़ा खोलता है. क्यों? क्योंकि वो उसकी जो जीजा है उसे वो हासिल करना चाहता है, तो उसका जो जबड़ा खुला हुआ है उसे टू ग्रीन कहा गया है. हाउ नीटली स्प्रेड्स हिज क्लॉज, और किस तरीके से वो अपने क्लॉज यानी अपने पंजे हैं उन्हें वो किस तरीके से स्प्रेड करता है, फैलाता है अपने जो पंजे उन्हें वो फैलाता है. एंड वेलकम्स लिटिल फिशेज, और अपने पंजों को फैलाकर अपने मुंह को खोलकर वो जो छोटी छोटी फिशेज होती है उनका वेलकम करता है. वेलकम करता है यानी उन्हें वो निगल जाता है, खा जाता है. With gently smiling jaws. कैसे खा जाता है? With gently smiling jaws. बड़े ही आराम से अपने जबड़े को खोलकर उन मछलियों को वो खा जाता है. So this is our second part of our parody. उम्मीद है आपको ये भी parody का second part समझ आया होगा. अस्सलाम वालेकुम.